सचिन पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। प्रभु के दूत ने मरिया को संदेश दिया और पवित्र आत्मा से गर्भवती हुई। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। संत मरिया परमेश्वर की मां प्रार्थना कर पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमीन। देख मैं प्रभु की दासी हूँ, मेरा वचन मुझमें पूरा हो। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। संत मरिया परमेश्वर की मां प्रार्थना कर पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमीन। और शब्द देह बना और हमारे बीच में रहा। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां प्रार्थना कर पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमीन। हे ईश्वर की पवित्र मां, हमारे लिए प्रार्थना कर कि हम इसके प्रति योग्य बन जाए। हम प्रार्थना करें, हे प्रभु, हमने स्वर्गदूत के संदेश द्वारा तेरे पुत्र यीशु मसीह का देह धारण जान लिया है, हमारी प्रार्थना सुन। आपकी कृपा हमारी आत्माओं को प्रदान कर कि हम उसी मसीह के दुख और क्रूस के द्वारा पुनरुत्थान की महिमा तक पहुंच सके, उन्हीं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा। आमीन। पिता पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होए। पिता पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होए। पिता पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होए। As we gathered here this beautiful evening, let us thank the Lord for gathering us together to experience His presence and experience the love of the mother, that is our mother Mary. She is mother of all of us. Queen of the Rosary has been saluted as Holy Mary of Victory. Today the world seems to need the help of Mary. Let's see the help of Mary through the Rosary. The joyful mystery present examples of charity and justice. In order to experience the peace in our hearts, in our families, recite the Rosary every day. Rosary is drawing closer to Mary, the Blessed Mother of God, and through her we are invited in the infinite love of Jesus. To Jesus through Mary, we honor Mary and try to imitate her because she was the preeminent Christian disciple. O Mother, we beg you to present our petitions to Divine Son. Beloved Mother, we put all our confidence in you, since your prayers before God are most powerful. Dearest Mother, we hold your children in prayer at your feet. Dears, let's offer all our requests and intentions to our dear Mother, to Jesus. O Mother, we beg you to present all our petitions to you, to your Divine Son. Let's offer all our special intentions, and in a special way, let's offer all the terrorists. Through the intercession of Mother Mary, they may be converted. Let us also place all the people, those who lost their dear and near ones, and their home, and their family members, in because of the landslide. Let us offer them so that the Mother Mary may intercede for them, and they may be comforted and they may be consoled. By offering the whole world, the people, all those who are suffering from COVID-19 and all those who are suffering different ways and challenged with in their daily toil, let's offer them and pray for them. Let's also offer
all our petitions, our family members, our communities, and the people, all those who are in need of the love of Jesus and the healing touch of the Lord. Let's surrender everything in the hands of the Lord through our Mother Mary, and let's start our rosary. प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है,
धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरियम परमेश्वर की मां प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमीन। पवित्र आत्मा ईश्वर की सर्वप्रिय पवित्र मरियम, हमें ईश्वरीय प्रेम में बढ़ने के लिए आप अपने पुत्र से प्रार्थना कीजिए। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरियम परमेश्वर की मां प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमीन। पिता पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होए। आनंद का भेद पाला भेद गैब्रियल दूत मरिया को संदेश देते हैं। यीशु के जन्म का शुभ संदेश गैब्रियल दूत द्वारा माता मरिया को दिया जाता है, जिसे वह सदर्श स्वीकार करती है। प्रभु यीशु ने कहा, मैं संसार की जोड़ी हूँ, जो कोई मेरे अनुसरण करेगा उसे जोड़ी प्राप्त होंगी और वह अंधकार में कभी नहीं भटकेगा। आइए हम उन लोगों के लिए प्रार्थना करें जिनका मन टूट चुका है और संसार के अंधकार में भटक रहे हैं। मादा मरिया के मध्यस्थता द्वारा वे प्रभु की ज्योति को पहचान सके और प्रभु की प्यार कर सके। एक हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा स्वर्ग में पूरी होती है, हमारे मरने के समय आमीन।
अब हमारे
श्राप है, हमारे प्रभु यीशु जन्म लेता है। मरिया ने अपने इस सब पुत्र को बैतलहम के गौशाले में जन्म दिया और उसे कपड़े में लपेट कर चरनी में लेटाया। प्रभु यीशु तू दीनहीन एवं असहाय बालक के रूप में इस संसार में आया। आइए हम इस वेद में सभी धर्म भाई बहनों के लिए प्रार्थना करें ताकि वे अपने समर्पित जीवन द्वारा दूसरे लोगों को प्रभु की ओर आकर्षित कर सके और प्रभु की वाणी को पूरी दुनिया की कोने कोने तक फैला सके। हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी पूरी हो। हमारा दैनिक आहार आज हमें दे, हमारे अपराध का पाप हमें क्षमा कर जैसे हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है, हमें परीक्षा में ना पड़ने दे। Thank you.
बालक यीशु मंदिर में चढ़ाए जाते हैं। माता पिता बालक यीशु को 40वें दिन मंदिर ले गए और उन्होंने अपने पुत्र को प्रभु को अर्पित किया। प्रभु यीशु, मैं स्वयं को तुझे अर्पित करता हूँ। हमें तीव्र इच्छा उत्पन्न कर कि हम तेरे प्यार को सदैव बांट सके। हे माँ मरिया, हमारी सहायता कर। आइए हम इस भेद में उन सभी युवक युवतियों के लिए प्रार्थना करें जो प्रभु से दूर चले गए हैं एवं अपने जीवन में हताश और बेचैन है। माता मरिया के मध्यस्थता द्वारा वे प्रभु के प्यार को महसूस कर सके और अपने आप को प्रभु के प्यार के लिए समर्पित कर सके। हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र आए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो। हमारा डेली का आज हमें दे, हमारे अपराध का पाप हमें क्षमा कर जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा किया है। हमें परीक्षा में ना पड़ने दे परंतु प्रणाम मरिया।
पापा जवाब है, बालक यीशु मंदिर में पाए जाते हैं। 12 वर्ष आयु में इस पुत्र के खो जाने एवं व्याकुल मां को तीसरे दिन फिर अपने पुत्र के पाए जाने के विषय में हम मनन करें। प्रिय यीशु, आप उन लोगों को कृपा प्रदान कर जो आपके प्यार से अलग हो गए हैं और आपसे दूर हो गए हैं। माता मरियम, आप उन लोगों को सहायता कर ताकि वे आपके पुत्र के पास आ सके और कभी भी अलग ना हो जाए। हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो। हमारा यदि हमारा समय दे, हमारे अपराध दा पाप हमें क्षमा कर जैसे हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है, हमें परीक्षा में ना पड़ने दे परंतु दुष्ट से बचा। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य तेरी में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम भाग्यों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य तेरी में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम भाग्यों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य तेरी सेवा में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य तेरी सेवा में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम भाभियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम भाभियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य दृष्टियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य दृष्टियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य दृष्टियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य दृष्टियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण है प्रभु तेरे साथ, धन्य दृष्टियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे संत मरिया परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय, आमीन। पिता पुत्र पवित्र आत्मा की महिमा हो, जैसे हमारे पापों को क्षमा कर नरकिया से हमें बचा, सभी आत्माओं को सुरक्षित बना कर विशेष कर जीवित रहने की आवश्यकता है। संत योहान,
हमारे पिता संत थॉमस आपसे निम्र निवेदन है कि यद्यपि हम बड़े पापी हैं, तथापि हमने जो माला विनती की है आपके स्तुति गणों के साथ मिलाकर पवित्र मां इस जननी के पदों पर समर्पित करें।